मैं इस्लामुद्दीन खान और आप देख रहे हैं प्रहार टाइम्स। रेलवे पटरी पार करने के दौरान लोकल ट्रेन की चपेट में आने से आरपीएफ के एक जवान ने एक युवक को बचा लिया है। आपको बता दें कि महाराष्ट्र के मुंबई शहर में स्थित ठाणे रेलवे स्टेशन पर एक आरपीएफ के जवान ने अपनी जान मुश्किल में डालकर एक युवक की जान बचाई है। घटना का वीडियो प्लेटफॉर्म पर लगी सीसीटीवी में कैद हो गया है और वीडियो में देख सकते हैं कि पटरी पार करने के दौरान युवक लोकल ट्रेन के चपेट में आने वाला ही रहता है कि ड्यूटी पर तैनात जवान ने खुद की परवाह न करते हुए उसे ऊपर प्लेटफॉर्म की तरफ खींच लिया। हालांकि अगर इस दौरान चंद सेकंड की देरी होती तो युवक की जान भी जा सकती थी। ये ठाणे के रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म की वीडियो है जहां लोकल ट्रेन की चपेट में आने से इस युवक की जान बार बार बची है।